क्यों जरूरी है? अल्लाह के रसूल का हुलिया पहचानना इसलिए जरूरी है ताकि हम कुफ्र और शिर्क से मुहम्मद रसूलुल्लाह। किताब الشمائل المحمدية للإمام الترمذي رحمه الله تعالى. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الأمهر. حضرت عبد الله بن عباس نے پکڑ لیا، تم نے خواب دیکھا؟ ہاں ہاں، اچھا بتاؤ اللہ کے رسول کا حلیہ کیسے تھا؟ یہ ہم پکڑیں گے شمائل کو پڑھنے کے بعد ہر دجال کو پکڑیں گے. ولا بالجعد القطط ولا بالسبط بعثه الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم حضرات، حدیث نمبر 8 میں نے پڑھی تھی جس کے راوی حضرت حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. انہوں نے اپنے ماموں ہند بن ابی حالہ سے کہا، کیونکہ ہند بن ابی حالہ پچھلے ہفتے میں نے بتایا یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ربیب تھے اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی تھے، دونوں کی ماں ایک اور باپ الگ، سوتیلے بھائی تھے. تو یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حلیہ مبارک کو بہت ہی اچھے انداز سے لوگوں کو بتاتے تھے. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ماموں، ذرا ہمیں بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حلیہ بیان کر دیں. چونکہ نبی علیہ السلام کے وفات کے وقت حضرت حسن اور حسین بڑے کم سن چھوٹے تھے، انہوں نے سوچا کہ ہم بڑوں سے بھی سن لیں. یہ حدیث میں نے بتایا کئی وجوہات کی بنا پر سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، سند کے اعتبار سے کئی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے حدیث کیا ہے، ضعیف. راوی بھی ضعیف ہیں، راوی مجہول بھی ہیں، مختلف وجوہات کی بنا پر ضعیف. لیکن اس کے اندر جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حلیے کے متعلق باتیں بیان کی گئیں ان میں سے بہت ساری چیزیں جو ہیں مختلف انداز سے مختلف صحابہ کرام سے بسند صحیح ثابت ہے. ہم ترجمہ اختصاراً شروع کرتے ہیں کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، کہتے ہیں سال تو خالی میں نے اپنے ماموں ہند بن ابی حالہ سے پوچھا، اور کیوں پوچھا ان سے؟ کانا وصافن، نبی علیہ السلام کی حلیہ بیان کرنے میں بڑے ماہر تھے، بہت زیادہ یہ معلومات رکھتے تھے. وانا اشتہی، اور میری خواہش تھی یہ ان کی زبانی نبی علیہ السلام کا حلیہ مبارک ہم سن لیں اور سیکھیں تاکہ ہمارے علم میں آ جائے. فقال، تو ہمارے خالو مامو حضرت ہند بن ابی حالہ نے کہا، بیٹے نبی علیہ السلام کا معاملہ یہ تھا، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم فخمن مفخمن، نبی علیہ السلام
बड़े ही पारोब और बड़ी अजमत वाले थे। लोगों के दिलों में, लोगों की निगाहों में अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक मुआशरे और अवाम के अंदर बहुत ही ज़्यादा हैबत, अजमत, उल्फत, मोहब्बत और बड़े जाहो जलाल वाले थे। नंबर दो, यह तला अल्लाह ओवा जो हो तला तलालु अल कमर लैलतुल बद्र। अल्लाह अकबर। अब खुलिया बयान करना शुरू करते हैं। कहते हैं यह तला अल्लाह ओवा जो हो, आपका चेहरा मुबारक चमकता था, चेहरे पर काफी नूर था, चमकता था, बड़ा मुनव्वर चेहरा, चमकदार। तला लोअल कमर लैले तल बद्र, जैसे कि 14वीं रात का चांद चमकता है। अतवलो मिनल मरबू व अक्सर मिनल मुशद्दब। नबी अलैहिस्सलाम लंबों में मोतदिल थे, दरमियाने थे, व अक्सर मिनल मुशद्दब, और नाटे खोटे लोगों से आप बड़े थे। इसे पहले गुजर चुका है कि ना तो लंबे थे कि जिसे लोगों में लंबापन जो ऐब होता है, और ना तो नाते थे कि आपको कोई कह सके कि आप नाते हैं। बेहतरीन दरमियानी मोतदिल, मियाना कद आपका था, लेकिन मियाना कद भी कैसे है, जब लोगों में दाखिल होते सबसे ऊंचे आप नजर आते हैं। अल्लाह अकबर। बात हो गई, आगे अजीम अल हामत, हामा इसको कहते हैं, बड़े सर वाले थे, सर का बड़ा होना कहते हैं दिमाग भी बड़ा होता है, समझ गए ना। तो कभी इंसान का सर छोटा होता है बदनुमा, अब बदन भारी उसी के मुताबिक सर भी बड़ा हो तो हुस्न जमाल होता है। देखें सब गुजर, इसे पहले जितनी आदमी इसमें तक में सब में गुजर चुका है। रजीला शार, आप के बाल भी मामूली से मुड़े हुए नर्म थे, न तो बिल्कुल पेशदार और न बिल्कुल रेशम तरल नरम, नहीं बीच वाले थे। देखो अल्लाह, इनिल फराकत हकीकत हो फराकहा व इल्ला फला। अल्लाह होगा, जब आप के बाल आप अपने नहाते धुलते तेल वगैरह लगाते तैयार करते, अगर आपके बालों में खुद मांग निकल जाती तो आप उसको निकले रहने देते, समझिए ना। व इल्ला फला, और अगर मांग खुद नहीं निकल गई है तो तकल्लुफ के साथ आप अपनी मांग टेढ़ी करके निकालते भी नहीं थे, मांग समझते हैं ना। लेकिन अल्लाह ने बालों में ऐसा रखा था, कभी कभार खुद ही वो कुछ देर रहने से, नहाने धुलने से, इंसान कभी पानी वगैरह लगाया तो बालों की कैफियत बदल जाती है। तो नबी अलैहिस्सलाम का मामला, कसदन आईने के सामने खड़े करके बड़े तकल्लुफ के साथ आप मांगे, अपनी मांग नहीं निकालते थे, जिसे आज लोगों का दस्तूर है। अब तो
हमने सुना है कि मर्दों को जब ब्यूटी पार्लर में जाना पड़ता है, ब्यूटी पार्लर क्या कहते हैं, मर्दों को ब्यूटी पार्लर होते हैं ना, अब वहां अपने बाल की शेविंग के लिए पेशदार बनाने के लिए, अल्लाह रसूल के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें कोई तकल्लुफ नहीं करते थे, बिल्कुल सादगी के साथ। शारहू फला जो जावे दो शारहू शहमत उधनी इजा हुआ वफर हो। जब नबी अलैहिस्सलाम बालों को छोड़ देते तो कानों की जो लव है, ये इसको लव कहते हैं, आपके बाल इससे नीचे नहीं जाते थे, छोड़ दें। अजहर लौन, आप चमकदार रंग आपका था। आप देखें कभी ऐसा होता है कि इंसान बहुत गोरा होता है लेकिन कभी चमक नहीं होती, सांवला रहता है तो इस सांवलेपन में देखे चमक रहती है, मन भर तक तेल लगाया हुआ है, अल्लाह ताला के नेक बंदों की अलामत है। आप ना तो बिल्कुल सफेद गोरे थे सफेद चूने की तरह और ना आप सांवले थे, आप का कलर जो था आपके गोरेपन में सुर्खी माइल, तो आपके चेहरे पर क्या होता था, चमक। अरे बहुत बड़ी नेमत है दीन की तारीफ हूं फी क्या सीमा हूं फी वजूह हिम। हमारे अभी करीब जमाने में एक आलिम गुजरे हैं और अपने वक्त में तकरीबन पूरी दुनिया के सबसे बड़े मुहद्दिस समझे जाते रहे, फिकी मुहद्दिस, और बहुत सारे लोग कहते थे अल्लाह ने उनको इलम हदीस का इल्म दिया है। शेखुल हदीस हमारे उस्तादुल उस्ताद शेखुल हदीस मौना उबैदुल्ला अर रहमानी रहमतुल्ला अलैह, ये अजायबात में से थे। अल्हम्दुलिल्लाह इनके पास बैठो, इनका अखलाक, और दो तीन बार मैं भी उनके हाथ की बनाई हुई चाय पिया हूं माशाल्लाह, मिलने के लिए जाओ तो खुद चाय पिलाते थे, अजायबात में थे शेखुल हदीस। तो इनके अंदर मैंने देखा, नेपाल का एक हिंदू मुसलमान हुआ, हिंदू मुसलमान हो गया, मुसलमान होने के बाद गांव में रहता तो उसको शायद लोग तकलीफ देते हिंदू, तो जिनके यहां मुसलमान हुआ था उन्होंने उसको सोचा कि किसी सूरत इसको नेपाल से निकाल करके इंडिया भेज दे। तो आज से 50 साल तो वैसे भी जो आज बॉर्डर वो भी नहीं रहते थे, लेकिन मालूम था कि ये नेपाल है और ये इंडिया है, इंडिया बिहार भेजा, फिर बिहार के कुछ साथी थे और नेपाल के सब लोग मिलकर के पढ़ने के लिए आए, मऊनाथ भंजन फैज़ आम जामे इस्लामिया फैज़ आम वहां आए। तो ये हिंदू जो था उससे मुसलमान जो नौ मुस्लिम था वो हमारे साथ पढ़ा, मौना अब्दुल्ला अथरी नाम है, अभी यूपी में गाजीपुर का एक कस्बा है बारा, बिल्कुल गंगा के किनारे पर, गंगा नदी के किनारे पर, वहां तकरीबन पूरा गांव वो अहले हदीस है, मोहल्ला पूरा, तो वहां वो अभी इमामत और खिताबत करते हैं और वहीं शादी हो गई, वहीं आबाद है। ये फैजाम से निकल करके चले गए थे दारुल हदीस, दारुल हदीस में पढ़ते थे, आए लेकिन फैजाम की आब हुआ रासना आई, इनके गांव वाले साथी फैजाम में बाकी एक कहा चले गए दारुल हदीस दूसरे मदरसे में। एक दिन ये नौ मुस्लिम बड़ा परेशान भगा हुआ हमारे पास आया फैजाम, और कहा जफर जफर, मैंने कहा क्या हुआ, कहा एक बूढ़ा हमारे यहां आया है
ऑफिस बैठा हुआ है और उसकी पेशानी पर मालूम करता है ट्यूबलाइट फिट है। वल्लाह ऐसे ही नौ मुस्लिम मालूम पड़ता है उसके पेशानी पर अंदर ट्यूबलाइट फिट है, इतनी चमक उसके चेहरे पर। अल्लाह अकबर, ये मेरे उससे आके बता रहे, घबराया हुआ। कम से कम 1.5 किलोमीटर का फासला था दोनों मदरसों में, हम फैजान में थे और दारुल हदीस में। भागा भगाया, कहा बूढ़ा बैठा हुआ है, मालूम पड़ता उसके चेहरे पर पेशानी पे ट्यूबलाइट, इतनी चमक है। अल्लाह अकबर, ये क्या खबर। बाद में मालूम पड़ा कि वो जो बूढ़े थे वो शेखुल हदीस मौलाना उबैदुल्लाह रहमानी किसी काम से दारुल हदीस आए थे मदरसे में, तो ऑफिस उनको बैठाया गया था और ये नो मुस्लिम किसी काम से गया, तो वहां उनकी पेशानी को देख लिया। सीमा हूं फी वजूहिम मिन असर सुजूद, ये नबी का शमाइल तो पढ़ रहे हैं, नबी की सुन्नतों पर कि इत्तेबा और पैरवी करने वाले लोगों को भी अल्लाह ताला कुछ न कुछ नूर अता कर दे उनके चेहरे पर। लेकिन उसी को जो सच्चा नबी का वारिस है। वाकई इन लोगों को, इनके हालात को देखा जाए तो वाकई ये ऐसे लोग थे कि जिनको नबी का सच्चा वारिस कहा जाए। जब दिल्ली से 1947 में जब पार्टीशन हुआ इंडिया पाकिस्तान का, कत्ल गारत खूनरेजी दिल्ली में आम हुई और दारुल हदीस खत्म हो गया और ये किसी भी सूरत से बच बचा करके मुबारक पहुंचे और अपने घर में रहने लगे, तो इनका घर मस्जिद से कुछ फासले में था। फजर की नमाज कभी इस अल्लाह के बंदे ने किसी को नहीं बताया। बताता हूं कि नबी के सच्चे वारिसीन को भी अल्लाह ताला इत्तेबाए सुन्नत और इत्तेबाए रसूल की बरकत से उनके भी चेहरों पर नूर जरूर देता है। देखें कैसी पैरवी करते थे। हमेशा हम लोग सुनते थे कि सल्लल्लाहु नबी अलैहिस्सलाम पर जो नात बनाई जाती थी, सलाम उस पर सलाम उस पर जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी। समझिए ना, अल्लाह अकबर। ये आए तो मोहल्ला बरेलियों का था, बरेलियों को बड़ी चिढ़ पैदा हुई, तो इनको तंग करने के लिए घर का जो दरवाजा जैसे खुलता है वहां संडास फेंक देता था। किसी को शेख ने नहीं बताया, ये तो बाद में राजफाश हुआ। शेख सुबह उठते हैं, अंधेरे में लाइट वगैरह कहां होती है, तो उनके पैर में एक दिन समझाए वो कीचड़ उचड़ होगा कुछ, लेकिन बदबू। मस्जिद तक पहुंचे तो देखा कि संडास है। मस्जिद के वजूखाने में जाकर के अपना पैर धुल लेते, नमाज पढ़ते, लौट करके आए तो देखा कि संडास थे। इन्होंने घर वालों को भी नहीं बताया, उस पर मिट्टी डाल करके उठाया और ले जाकर के फेंक दिया। रोजाना का यही दस्तूर उसने बनाया। काफी अरसे तक खुद संडास उठा के फेंक देते, किसी से नहीं कहते कि यहां कोई बदमाश, बदवाते थे। अल्लाह ताला उसको हिदायत दे। राज कैसे फाश हुआ, अरसा गुजर गया, एक दिन उस शख्स के पेट में तकलीफ, बेतुकी तकलीफ, शिद्दत की। पहले तो कुछ अपना देसी इलाज किया, नहीं, मोहल्ले के आम डॉक्टर के पास गया, उसने भी नहीं, वहां भी कुछ फायदा नहीं। चीखा चिल्लाया, तकलीफ हुई, लोग हॉस्पिटल लेके गए, हॉस्पिटल वालों ने एडमिट कर लिया, दाखिल कर लिया, इलाज मुआवजा, लेकिन एक और जर्रा बराबर फायदा नहीं हुआ। आखिर में उसने कहा कि मौलाना उबैदुल्ला जो गैर मुकल्लिद आलिम है उसको बुलाओ। अल्लाह अकबर, उसको बुलाओ। लोग कहते तो गालियां देता है उस वहाबी मौलवी की, क्यों बुला रहा है, बुलाओ उसको।
क्योंकि इलाज सारा नाकाम हो गया था, इसलिए लोगों को घर वाले दौड़ के आए, कहा कि आपको हमारा फला आदमी आपको बुला रहा है। शेख तो पहचान गए, गए तो देखा वो आदमी, लेकिन ये नहीं मालूम था कि वही आदमी संडास फेंक देता है। तो उसने कहा देखें, एक अरसे से जब आप फज्र की नमाज के लिए निकलते थे, आपके पैर में जो संडास लगती थी, मैं शैतानी करता था, मैं आपको तकलीफ देने के लिए, आप वहाबी थे, मैं सुन्नी, तो मैं नहीं चाहता था कि आप सुकून की जिंदगी यहां गुजारे, मैं फेंकता था, लेकिन आपने सब्र किया, अल्लाह ने मुझे पकड़ लिया, हमने सारा इलाज मुआलजा किया, शायद अल्लाह को यही मंजूर है कि मैं आपसे माफी मांगूं, आप मुझे माफ कर दें, तो हमें कभी उम्मीद है कि अल्लाह ताला भी हमें माफ कर देगा, हमें शिफा दे देगा। आज राज फाश किया शेख ने कि हां, इतने दिन से मुझको सताता था। खुज़िल अफ़्वा वामुर बिलउर्फ, मेरे भाइयों, फारसी शायर सुनी दम के रहा मर्दान राह खुदा, दिले दुश्मना हम न कर दर्द तंग, तोरा कहे मुयसर शबद ई मकाम, कि बा दोस्तानत खिलाफ अस्त जंग। आज मुसलमानों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को सुनने पढ़ने के साथ अपने अंदर लाना चाहिए। शेख सादी कहते थे, सुनी दम के मर्दान राह खुदा, दिले दुश्मनारा हम न कर दंत तंग, तोरा कह मुयसर शबद ई मकाम, कि बा दोस्तानत खिलाफ अस्त जंग। हमने तो नबी का फरमान सुना है कि हमारे नबी और नबी के सच्चे वारिसीन जो हैं, वो तो दुश्मनों का भी दिल नहीं दुखाते। अल्लाह अकबर। सुनी दम कि मर्दान राहे खुदा, दिले दुश्मनारा न कर दंद तंग, अल्लाह के नेक बंदे जो नबी के सच्चे वारिस होते हैं, वो तो दुश्मनों का भी दिल नहीं दुखाते। तोरा कहे मुयसर शबद ई मकाम, ए मुसलमान, ये खूबी तेरे अंदर कब पैदा होगी? तू तो इतना बदबख्त उम्मत ही निकला कि अपने दोस्तों को भी सुकून से नहीं रहने देता। हाँ, बा दोस्तानत खिलाफ अस्त जंग। बहरहाल, तो बता रहा था कि ये अब हिंद बिन अभी हला क्या कहते हैं, अल्लाह अकबर, यह तलाओ अजहर अजहर लौन, आप हाँ चेहरे में क्या, आपके कलर रंग में क्या था, खूबसूरती और चमक थी, ये क्या कहते हो, शाइनिंग, हाँ शाइनिंग थी। अल्लाह अकबर, हसबुन अल्लाह। वासअल जबीन, पेशानी आपकी चौड़ी थी, पेशानी खूबसूरती होती, चौड़ी पेशानी, इतनी चौड़ी भी नहीं कि भद्दापन आए, कोई कहो बड़ा पेशानी वाला, बड़ी पेशानी वाला, और नहीं इतनी छोटी सी लहरे तो छोटी पेशान नहीं, बड़ी थी, लेकिन बड़ी की मुराद वही जो पढ़ चुके, मरबू अल क्या थे, दरमियानी, मोतदिल, बीच वाला अमल था। अजज्जल हवाजिबे, अजज्जल हवाजिबे, अल्लाह, और आप अजज्जल हवाजिब थे। अजज यानी ये जो है पेशानी, ये भवें क्या, ब्राउन क्या कहते हैं, भवें तो इसको कहते हैं ना, ये आई ब्रो, आई क्या ब्रो, हाँ ये जो थी आपकी फैली हुई थी पूरे, माशाल्लाह, कि कोई देखो अगर कटा दे अजीब सा लगता है, तो पूरे फड़े भरे हुए, ये आपके बराव थे। सवाबेगा,
فی غیر قرن بینہما عرق، پورے چھائی ہوئی تھی لیکن دونوں من غیر قرن بیچ میں ملی نہیں تھی. اللہ اکبر، نہیں سمجھے. ایک تو ہے کہ کچھ لوگ ایسے کہ ہاں پوری یہاں بھی بھرے بال، تو بالکل ایک ہی تھے، دونوں بھری ہوئی تھی بالکل، لیکن غیر قرن بیچ میں یہ جو پیشانی ہے پیشانی کھلی تھی. ہاں اللہ اکبر. بینہما ارکن یدرہ الغضب، اور ان کے درمیان ایک رگ تھی خون کی. جب آپ کو غصہ آتا اس معلوم پڑتا کہ خون ٹہل رہا ہے. ہاں دیکھتے ہیں کیا رگ کھڑی ہو جاتی ہے نا پیشانی، ان دونوں کے سامنے کیا رکھتے ہیں، یہ بالکل لکیر رہ گئی سے. اللہ اکبر. اکنل ارنین، اکنل ارنین، اور آپ لمبی ناک والے تھے، سمجھ گئے نا، لمبی ناک والے، لیکن اتنی لمبی بھی نہیں کہ کیا ہو برا بن، ایک تو چپٹی کبھی چھوٹی نہیں، آپ کی لمبی ناک. لمبی ناک انسان کے حسن جمال میں سے، اسی لیے جو کسی کے سامنے گردن نہیں جھکا تھا بھائی اس کی ناک بہت ہی مانوی اعتبار سے ناک اس کی لمبی ہے. اللہ اکبر. لہو نور یعلوہ یحسبہ من لم یتأملہ اشم، سمجھے نا، اور یہ عجیب سی اس کی کیفیت تھی، اس پر ایک قسم کی چمک تھی، سمجھے نا، یہ آنکھ جو ناک لمبی تھی ناک پر ایک قسم کی چرمک تھی. اور اگر کوئی غور سے نہ دیکھے تو معلوم پڑے کہ یہ ایک قسم کا کیا ہے، وہ دھبا ہے، کیا داغ. تو یہ آپ کی کیا کیفیت تھی، ناک کی. اللہ قصل لحیتی، داڑھی آپ کی بہت ہی کیا تھی، داڑھی داڑھی آپ کی بہت ہی گھنی تھی، قصل لحیا، آپ کی داڑھی بہت ہی گھنی اور بالکل بھری ہوئی تھی، قصل لحیا، یہ پورا. اسی لیے یہ بڑا ایک تاریخی واقعہ یاد رکھیے گا، ہمارے بر صغیر میں لوگ یا تو داڑھی رکھتے تھے یا داڑھی بہت سارے لوگ ملاتے تھے، بیچ کا راستہ نہیں تھا. سب سے پہلے مولانا ابو العالی مودودی نے حسن البنا وغیرہ کی جو تحریک تھی مصریوں کی، کہ داڑھی کوئی شرعی چیز نہیں ہے، یاد رکھو، داڑھی کوئی شرعی چیز نہیں ہے. داڑھی کو مظاہر شکلیہ کہتے تھے، وہ مظاہر شکلیہ یعنی رسم و رواج کے مطابق، علاقے کے مطابق جہاں کے لوگ داڑھی رکھتے تھے، عرب کے لوگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی ان کے اسی ماحول سے متاثر ہو کے داڑھی رکھا، داڑھی کا کوئی داڑھی اسلام میں داخل نہیں ہے. جیسے ہر علاقے کے قوم کا ایک لباس ہوتا ہے، ان کا ایک کلچر ہوتا ہے، ان کی کچھ عادات ہوتی ہیں، ایسے ہی عرب کی عادات میں کیا تھا، داڑھی چھوڑ دینا. تو نبی علیہ السلام نے انہی عادات کو اپنایا تھا. آج بات سمجھ میں،
इसका दीन का हिस्सा नहीं बनाते। अब रही बात हदीस में जो आया कि अल्लाह सुन फरमाया अगर ये जाहिरी शक्ल सूरत दुनियावी एतबार से इलाके की बात तो अल्लाह सुन क्यों कस्तु शवार आफुल्लोहा मजूसियों की मुखालफत करो दाढ़ी बढ़ाओ मौत खतरा। अब यहां दाढ़ी रुक गई भाई इससे पता चले खमसु मिनल फितरते आशरतु आशरु मिनल फितरते अल्लाह सुल्फ ये तो दीन है इस्लाम से फितरत से। अब यहां गाड़ी रुक गई तो उन्होंने एक नया पैतरा बदला कि दाढ़ी अगर इतनी छोटी हो कि लोगों को 10 कदम से नजर आ जाए कि हां दाढ़ी पर बाल हैं यही सुन्नत अदा हो गई इससे लंबी रखने कोई जरूरत नहीं है। आई बात समझ में जैसे यहां निकला था 6 सेंटीमीटर उससे भी कुछ छोटी अयो समझो बड़ी प्यारी मिसाल उस वक्त लोगों ने दी थी जैसे कुर्बानी करने वाला ज़िलहिज के पहले अशरे में दाढ़ी मुड़ाने वाला भी क्या कर देता है छोड़ दे 10 दिन में जितनी दाढ़ी बढ़ती है इतनी ही दाढ़ी रखना हाँ रखा तो सुन्नत दे लंबी दाढ़ी सिखो की तरह ये सब इस्लाम में नहीं है ये लोगों ने अपनी तरफ से बनाया। आई बात समझे ये आज तक उनकी तहरीर मौजूद है जब इस तरह से लिखा तो बहुत सारे उलमाए इस्लाम के रोंगटे खड़े हो गए और बाकायदा चौखिन्ना हो गए कि तो कुछ और रंग दिखला रहे हैं। अभी तक तो लोग समझे कि दीन का क्या है एक इकामत दीन की कोशिश करें खिलाफत लाएंगे और यहां तो सुन्नत ही को सफाया करते जा रहे हैं है दीन क्या तो काफी इस पर मुबाहसा शुरू हुआ। दूसरे लोगों ने भी किताबें लिखनी शुरू की उलमाए लेडीज ने बहुत लिखा उलमाए देवबंद लिखा बहुत सारे लोग ने कहा यह बड़ी अजीब तारीख है इसको याद रखना। तो आखिर में एक देवबंदी आलिम थे जो लिख रहे थे किसी भी सूरत से मौदूदी साहब तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं तो उन्होंने एक बड़ी बात कही कहा मौदूदी आज से लिखना बंद करो पहले शमाइल पढ़ लो नबी की सीरत समझ गए ना ये कसलहिया आपकी दाढ़ी कैसे थी सारी दुनिया जानती कि तेज दाढ़ी थी। कहा अब जरा कलम बंद करो रखो और नबी अलैहिस्सलाम की दाढ़ी का जो तस्करा आपके सीरत में आपके शमाइल में और आपके हदीसों में जो आया है आंख बंद करके सोचें कि नबी की दाढ़ी जैसे हम कह रहे हैं वैसे थी कि जैसे आप कह रहे हैं वैसी आप जैसे कह रहे हैं दाढ़ी यही है अल्लाह रसूल उन्हें या अल्लाह के रसूल के सहाबा की दाढ़ी वैसी थी जैसे हम कह रहे हैं या कि जैसे आप कहते हैं वैसी है। अब यहां मौदूदी साहब आकर के हथियार डाले जवाब दिया नहीं असल में थी तो वही जैसे आप कहते हैं हम जैसे जैसे कहते हैं अल्लाह के रसूल की ऐसी दाढ़ी नहीं थी तो बात दिया। फिर उसके बाद अपनी किताब में लिखा कि अगर कोई इंसान जैसे अल्लाह के रसूल की दाढ़ी थी उस जमाने वैसे दाढ़ी रखने को सुन्नत कहता है तो कहते हम सुन्नत नहीं कहेंगे बल्कि कहेंगे दीन में तहरीफ कर रहा है इस मौलवी। बल्कि आगे अगला जुमला कितना खतर है यहूदियों ने जो इस्लाम में तहरीफ की थी किताब सुन्नत में उससे भी बड़ी तहरीफ यह मुसलमान कर रहा जो कहता है लंबी दाढ़ी रखना चाहिए अल्लाह के रसूल ने जैसे दाढ़ी रखी वैसे दाढ़ी ये यहूदियों ईसाइयों से भी ज्यादा इस्लाम और किताब सुन्नत की तहरीफ करने वाला तो बात देखिए कसलहिया और आज तक सारी तहरीरें उनकी किताब में मौजूद है कसलहिया लकद कान लकुम फी रसूल उस्वतुन हसना दीन में शरीयत में ये है क्या है दीन का हिस्सा है। अब बहुत अच्छा तो क्या सारा इस्लाम दाढ़ी में
किसने कहा कि सारा इस्लाम दाढ़ी? अच्छा, बदनाम करने के लिए गढ़ते भी अपने ही बातें। किसी ने नहीं कहा कि हाँ दाढ़ी ही में इस्लाम है, बल्कि कहते इस्लाम में दाढ़ी है। झगड़ा यह नहीं है कि इस्लाम में दाढ़ी नहीं, समझिए ना, दाढ़ी में इस्लाम है। किसने कहा दाढ़ी में इस्लाम है? सिर्फ दाढ़ी में इस्लाम होता तो सभी हिंदू दाढ़ी रखने वाले साधु नहीं, इस्लाम में है। अल्लाह के रसूल ने रखा, रखने की ताकीद की, दाढ़ी निकालने वालों की मजम्मत बयान की, समझ गए ना। और सहाबे कराम ने रखा, ऐमे मुस्तहदीन ने मुकम्मल तहकीक की, और आज तक आपके शमायल और आपके मुतालिक जो गुफ्तगू होती है किताबुल आदाब वगैरह में दाढ़ी मोश के सारे मसाइल अब मौजूद हैं। हमेशा दीन और शरीयत समझा गया, न मज़ाहिर शक्लिया है और न कौम और इलाके की बात है, ये दीन इस्लाम का एक हिस्सा। क्या? इसीलिए इस नुक्ते को याद रखें कि आपकी दाढ़ी कैसी थी, कसल लहिया, सहलल खद्दैन, सहलल खद्दैन, सहल, सहल के माने आसान। आप सहलुल खद्दैन, खद गाल जो होता है, क्या कहते हैं इसको, खद कहते हैं। आपके दोनों गाल मुबारक चेहरे के जो हैं वो खद थे, सहल थे। सहल का मतलब ना बिल्कुल फूले हुए थे, हाँ होता है ना, कुछ ना फूले थे और ना बिल्कुल चिपटे हुए थे, बल्कि बराबर सहल हमवार थे, भरा हुआ चेहरा आपका था, ना तो फूला हुआ और ना तो सूखा हुआ कि हाँ खड्डा आपके चेहरे मुबारक हो। ये थी अल्लाह अकबर। वली अल फम, नबी सलासम क्या थे, वली अल फम, आप बड़े मुंह वाले थे। बड़े मुंह का मतलब यानी छोटों के मुकाबले छोटा मुंह नहीं था। लोग कहते अरे देखो छोटा, बड़ा छोटा मुंह नहीं, आपका, आपके जिस्म, आपके सर मुबारक, आपके वदा कता, आपके कद्दोकामत के इतबार से, के हिसाब से आपका मुंह मुबारक बड़ा था, न छोटा था ना बेदब बड़ा था। अल्लाह मुफलजल अस्नान, मुफलजल अस्नान, और आप मुफलजल अस्नान थे। आपके जितने दांत दंदान मुबारक थे सब अलग अलग थे। क्या थे? कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनके दांत पर दांत चढ़ा रहता है, होता है ना, बल्कि इलाज करवाते दांत पर दांत बिल्कुल चढ़े हुए टेढ़े, ये इसी देख वो देख, एक किस्म का भद्दापन लगता है। आपके दांत मुबारक, अल्लाह ने ऐसी सेटिंग रखी थी कि हर दांत दूसरे हाथ दांत से अलग था, एक खूबसूरती की अलामत। और आगे हदीस आ रही है, ये जो आप बात करते तो ये दांतों के दरमियान जो दांत अलग अलग थे वहां से मालूम पड़ता है कोई रोशनी निकल रही है। आगे हदीस आ रही, दकीकल मसरोबते, दकीकल मसरोबते, आप बारीक मसरोबा हवाले थे। मसरोबा लकीर, सीने से लेकर के नाफ तक बाल की जो लकीर थी उसको मसरबा। देखो सब गुजर चुका है। दकीक अल मसरबते कान ना ओ ना कहो जीदुन दुमियतिन फी सफाइल फिज्जते। अल्लाहु अकबर। था देखो कितनी प्यारी बात कहते हैं, कहते हैं
आपकी गर्दन अल्लाह अकबर के जिस्म के एक एक उज्व की आपके आपके गर्दन मुबारक जो थी ऐसी चिकनी थी दुमिया तीन समझे ना फिर सफाइल फिर इतनी हमवार इतनी भरी हुई इतनी चिकनी जैसे संगमरमर होता है और चांदी होती है यानी इतना गर्दन मुबारक पर गोश्त और बिल्कुल वो प्लेन इतनी चिकनी इतनी हमवार और इस कदर चिकनी थी कि मालूम पड़ता है कि वो आपके गर्दन पर उसका क्या कहते हैं चांदी से प्लास्टर कर दिया गया हो कि कोई चमक हो और कोई एक कतरा पानी गिरे तो गिरे तो सरक जाए वो आई बात समझ नहीं समझ आया ये गर्दन ना गर्दन की कैफियत मोतदिल खल्क आप मुतवस्सित बनावट के थे यानी आपके जिस्म में सारे आधा जो थे सारे आधा मुतदिल थे फिटिंग लंबाई चौड़ाई मोटापा हुस्न के लिए जितनी चीजें जरूरत पड़ती थी सब आपको अल्लाह ताला ने दे रखा था बादेनुन मुतमासिकुन पूरा बदन भी ऐसा न मोटा और न सूखा बिल्कुल भरा हुआ बदन गोश्त से बदन आपका भरा हुआ सवाउल सवाउन अलबतनो व सदरो अल्लाह अकबर आप का सीना और आपका पेट मुबारक दोनों क्या था बराबर ये इंसान की बड़ी खूबसूरती में से समझा जाता है इंसान बड़ा सेहतमंद बहुत खूबसूरत जो इंसान का सीना और पेट खड़ा हो तो दोनों बिल्कुल बराबर सेहतमंद खूबसूरती एक मरतबा कर्नाटक के शहर बीजापुर वहां कॉन्फ्रेंस में गए तो होटल में जो ठहरे हुए थे तो बहुत सारे लोग आए मिलने के लिए तो उसमें क्या कहते हैं कई वो भी थे जिम जा करके जो बॉडी बिल्डर क्या बोलते हैं हाँ वो भी आए हुए थे अल्लाह अकबर बैठे थे ऐसे मिलने के लिए आए थे इस असना में एक आलिम साहब आए अब बिल्कुल इन्हीं के थोड़ा सा शायद कुछ कद कामत थोड़े से बस ये जो लोग समझते हैं ना हम लोग को अंदाजा नहीं कि हाँ अब बस इन्हीं के कद का मुमकिन है थोड़ा सा 19-20 थोड़ा सा इनसे मोटा जब वो आलिम दीन पहुंचे तो सब लोग हमको छोड़ करके उसका बदन देखने लगे कहते हैं ये बदन है खूबसूरती का जो मेयार है हमने इतने अपने बदन को बनाया नहीं लेकिन ये कुदरती बदन है अगर हुस्न की नुमाइश कराई जाए तो कहा जाएगा हाँ ये बदन जो है ये जिसमें ये खूबसूरत और हुस्न जमाल का क्यों वही बिल्कुल दुबले पतले न पेट निकला है न पीठ निकली है समझ गए ना बिल्कुल बराबर सवाउन अलबतनो व सदरो नबी रहे सलाम साहब कसीना मुबारक और बतन पेट मुबारक दोनों क्या थे सवा बराबर थे यानी
कभी होता है इंसान का सीना ज्यादा निकल गया, पेट छोटा अंदर की तरफ, और कभी पेट बढ़ गया और सीना नहीं। अल्लाह के नबी जो थे दोनों बिल्कुल बराबर थे। अरीदु सदरी, अरीज के माने कुशादा। सुभान अल्लाह, नबी अलैहिस्सलात वस्सलाम का सीना जो था वो चौड़ा था। देखो शुरू से यहां तक आए हर जगह, इसीलिए गर्चे सनत के एतबार से हदीस ज़ईफ, लेकिन इसके अंदर जो चीजें बयान की है, देखें अभी कोई ऐसी चीज मेरे ख्याल से नहीं निकाली, सब पीछे पड़ चुके हैं। सीना मुबारक आपका चौड़ा था, बड़ी धमा बैनल मन की बैन, और दोनों मोढ़ों के दरमियान अच्छा फासला था। जब सीना इंसान का चौड़ा होता है तो ये दोनों मोढ़े क्या होते हैं, ये भी बड़े होते हैं। ये इंसान के ताकत और कुवत, ताकतवर और कुवतवर होने की बहुत बड़ी अलामत क्या होती है कि भाई बिल्कुल भाई सीना देखो कितना उसका चौड़ा, वो 36 इंच वाला नहीं, क्या 56 इंच वाला नहीं, समझिए ना कि कोरोना ही के डर से महीनों गुजर जाए नाई के पास न जाए, ये बुजदिली की अलामत। अल्लाह रसूल का सीना क्या था, कुशादा बिल्कुल, और ये पहलवान कुवत और ताकतवर होने की निशानी है। जख्मुल करादीस, जख्मुल करादीस, ये लफ्ज गुजर चे करादीस याद है पिछले रवायतों, क्या तर्जमा होगा, जोड़, जोड़, आपके जो जोड़ थे करादीस यानी जोड़, जोड़ जो थे वो बहुत ही भारी थे, मोटे थे, भरे हुए थे। इससे पहले मैंने बताया कि जोड़ जो जरा भारी हो, भरे हुए बड़े, तो ये इंसान के ताकतवर होने की क्या होती है, अलामत होती है, जोड़ मजबूत होना। और देखो पूरे जिस्म के, जिस्म को तुम्हारा, तुम्हें अगर चलना भी है तो तुम्हारे टांगों के जोड़, रान और टेखुने घुटने हर जगह जोड़ का, हाथ में जरा देखो कितने जोड़, 1 2 3 सिर्फ, और यही जोड़ ही की तकलीफ और नाकामी इंसान को परेशान करती। नबी अलैहिस्सलाम के जोड़ जो थे बड़े ही मजबूत, ताकतवर और मोटे और सेहतमंद थे। अनवरुल मुतजर्रिदे, अल्लाह अकबर, सोचो देख रहे हो ना, अनवरुल मुतजर्रिदे, बड़ी प्यारी चीज, जो जिस्म तजर्रुद, आपके जो जिस्म मुबारक खुले रहते थे, समझ गए ना, खुले रहते वो चमकदार थे, बड़े मुनव्वर रहते थे, मुतजर्रिद, वो आपके जिस्म के आदा, दूसरा माना यह भी है जो बालों से खाली थे, जहां बाल ना हो, तो आपके जिस्म मुबारक जो खुले रहते बालों से, बाल की जगह नहीं, या आम तौर पर कपड़ा पहनने के बाद जो जिस्म के हिस्से खुले रहते थे, उतने किस्म की चमक होती थी, नूर रहता था उस पर। अल्लाह अकबर, मौसूलुन मा बैन लब्बते व सुर्रते बिशारिन यजरी कल खत आरि, कल खत मौसूलुन मा बैन लब्बते, लब्बा ये लब्बा से लेकर सुर्रा तक बाल की एक बारीक से लकीर थी जो चली आती थी, बीच में कहीं कटती नहीं थी, वही मसरूबा,
जहां दूसरे अंदाज से लब्बा, ये लब्बा, लब्बा से लेकर के सुर्रा, नाफ को क्या बोलते हैं, सुर्रा, यहां तक एक बाकायदा बारीक से बाल की एक लाइन थी, लकीर थी, जो शुरू से आखिर तक जुड़ी हुई थी, कहीं ऐसा नहीं कि हां गेप हो उसमें। चलो, कल खत्ती, जैसे धागा होता है, खत यानी लकीर, धागे की तरह। आर्य सदयी ने वलबत ने, समझ गए ना, मीमांसवाज आ रही, आपके दोनों सीने सदियन, ये हिस्सा जो होता है, ये हिस्सा सदियन, हाँ ये हिस्सा क्या, और बतने, ये दोनों खुले थे, क्या मतलब, इनमें बाल नहीं थे, इसमें बाल नहीं थे। अशअरत ज़राइन वल मनकिबैन, और आपके जो बाजू थे ज़राइन, इन पर मनकिबैन, इन मोढ़ों पर ऊपर थोड़े थोड़े बाल, वो आलिया सदरे, समझ गए ना, और सीने पर भी कुछ बाल थे। तवील जंदेन, आपके जंदेन लंबे थे, यानी बाजू। चलो, आपके जंदेन लंबे थे। जी, ये सब जो इलाके थे, हैं, बाजू संदेन, ये मोढ़े से पूरा हाथ जेरा, ये सब अल्हम्दुलिल्लाह कैसे थे वो, हैं, उन पर थोड़े थोड़े बाल होते थे, लंबे थे, लंबे। चलो, रहबुर राहती शसनुल कफ़ैन वल कदमैन, रहबुर राहा, राहा ये हिस्सा क्या था, ये खुला हुआ था, अल्लाह अकबर, शन्नुल कफ़ैन वल कदमैन, दोनों हथेलियां और दोनों कदमैन, ये गुजर चुका है, ये बहुत गोश्त भरे हुए थे लेकिन उठे हुए नहीं थे, क्यों, गोश्त अगर निकल जाए देखो भद्दा लगता है, सूखे हुए नहीं थे लेकिन क्या मुतवस्सिल अंदाज से गोश्त से ये भरे पड़े थे। चलो, शाएलुल अतराफ, उंगलियां चाहे पैर की हो या हाथ की हो, वो दरा लंबी थी, साहिल यानी खुली हुई थी, इतनी लंबी रही कि भोंडापन, कुछ लोग देखते हैं उंगलियां उनकी छोटी छोटी होते हैं, छोटी भी होती है मोटी भी होती हैं, तो वो उसमें जरा सा बदनुमाई आ जाती है, इसलिए उस अल्लाह के नबी को अल्लाह ताला ने उससे बाकी रखा था। खुमसान अल अखमसैन मसीहुल कदमैन, ये दोनों पैर, दोनों पैर आपके खुले हुए थे, आपके ये इस हिस्से को बता रहे हैं, आपके दोनों कदम पैरों के और हाथों की उंगलियां क्या थी, तरफेन कहते हैं, ये लंबे होते थे और
اخمس الاخمسین, آپ دیکھیں گے جب پیر سے آپ چلیں گے تو کچھ حصے ایسے ہوتے ہیں پیر کے کہ وہ زمین سے ٹچ ہوتے ہیں لیکن زمین پر چپکتے نہیں. آپ دیکھیں آپ چلتے ہیں تو پیر آپ کے یہ حصہ آتا ہے نا, نظر آ رہا, یہ دیکھیں آپ پیر رکھیں گے تو یہ ہے, لیکن یہاں دیکھیں یہ کیا تھے, یہ بھی ایسے تھے کہ واقعی وہ چپکتے نہیں تھے. اخمس الاخمسین مسیح القدمین, آپ کے پیر مبارک جو تھے وہ مسیحی تھے, ایسے چکنے اور اس طرح سے مسیح برابر کیے ہوئے تھے کہ پانی ان پر ٹھہرتا نہیں تھا. پانی کیا ہوتا ہے, گرے تو پانی برابر بہ جاتا تھا. اللہ اکبر. اذا زال زال کنعان, جب آپ سرکتے تو پورا پورا کیا ہوتے تھے, سرک جاتے تھے. یختو تکفین ویمشی ہونن, جب آپ قدم اٹھاتے تو ذرا سا معلوم پڑتا ہے کہ وہ جھکے ہوئے ہیں. ویمشی ہونن, اور جب چلتے تو عزت کے ساتھ, کیا ہونن یعنی آرام سے چلتے, وقار کے ساتھ. ذریع المشیتے, آپ چلتے تو آپ کی چال جو ہوتی تھی متوسط اور باقاعدہ الحمدللہ, وقار اور تیزی تو تھی لیکن بھاگنے والوں کی نہیں بلکہ ایک قسم کا وقار اور تواضع بھگتی تھی. اذا مسا کانما ینحتو, اور جب چلتے تو معلوم پڑتا ہے کہ اوپر سے آپ کیا کر رہے ہیں, پانی اوپر سے اتر رہے. وَإِذَا الْتَفَاتَ الْتَفَاتَ جَمِيعًا, اور جب آپ مڑتے تھے تو کسی سے بات کرنی تو پورے طرف سے مڑتے تاکہ اس کو احساس ہو کہ ہاں اللہ رسول ہماری عزت کر رہی ہے. خافض الطرف, آپ ہمیشہ طرف آنکھ کو کہتے ہیں نگاہ, اپنی نگاہیں نیچی رکھتے. نظرہ الی الارض اطول من نظرہ الی السماء, آپ کی نگاہ زمین کی طرف زیادہ ہوتی, آسمان کی طرف اوپر کی طرف کم ہوتی تھی. جل نظرہ الملاحظہ, اکثر جو آپ کی نگاہ چلتی تھی وہ ملاحظہ تھا, سمجھئے نا, ملاحظہ. ملاحظہ تو یہ کہ ہے کہ آپ چلتے بات کسی, جب آپ چلتے رہتے تو چلتے ہوئے کسی کوئی چیز دیکھتے تو اس پر آپ اچھی طرح سے غور فکر کرتے, ایسے نہیں بلکہ اس پر غور فکر کرتے تب چلتے, لحاظ غور فکر کرتے, جیسے انسان کو حکم دیا گیا ہے. اور ایک معنی یہ ہے کہ عام طور پر کسی کو دیکھ کر کے گھروتے نہیں رہتے, دیکھ لیا بس, اکثر آپ کا طریقہ کسی کو آپ ایسے گھر کے برابر دیکھیں گے تو انسان کو برا لگتا ہے. نبی علیہ السلام دیکھ لیے بس اپنے کام میں لگ گئے. اللہ اکبر. یسوق اصحابہ, ماشاء اللہ, صحابہ کو کھینچتے چلتے تھے. کیا مطلب, آپ آگے آگے چل رہے ہیں تو صحابہ کو تیز رفتار آپ کے ساتھ ملے, اس کے لیے ان کو کیا کرنا پڑتا تھا, ذرا اپنی رفتار بڑھا کر کے نبی علیہ السلام کے پاس پہنچنے کا. یسوع کو صحابہ اپنے صحابیوں کو یعنی کھینچتے چلتے تھے, اپنے ساتھ لے کے چلتے. یب دورو من لاکیا بسلام, یب دورو من لاکیا سلام,
और जो भी आपसे मुलाकात करता सामने आता तो आपकी कोशिश होती कि आप सलाम करने में उससे पहल करें। ये पूरी कैफियत बयान की। और अभी मजीद हिंद बिन अभी हाला की और बहुत सारी चीजें हैं जो यहां नहीं आई हैं, अभी वो आइंदा और मखसूस मखसूस मकाम पर आती रहेंगी। इसी पर खत्म किया। और आखिरी चीज क्या है, सबसे बड़ी अखलाकी चीज कि आप सलाम करने में पहल करते थे। अल्लाह ताला अमल की तौफीक नसीब फरमाए। बाकी इंशाल्लाह अगली हदीस अकूल कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि आपको नई वीडियो बराबर मिलती रहे। लाइक और शेयर करना ना भूलिए।